हेलो एवरीवन। आज मैं बात करने वाला हूँ एम्स कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के बारे में। इसकी रिजल्ट तो पहले ही आ गई थी, बट अभी मार्क्स रिलीज हुआ है आफ्टर द टाइपिंग टेस्ट। मैंने 3 पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, उसमें से 2 पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट थी, एक एलडीसी और एक यूडीसी। एलडीसी में जो कंप्यूटर की जो टेस्ट हुई थी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसमें मेरी आउट ऑफ 80 54 मार्क्स आई हैं। उस 54 मार्क्स के लिए मुझे मेरी जो रैंक बनी है 149 बनी है, और जो टाइपिंग स्पीड है वो 36.44 की है, जिसमें एक्यूरेसी जो है वो 90.11 की थी। इसमें 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड वो बेसिक क्राइटेरिया था। अगर आपकी नेट स्पीड उससे कम है तो सिलेक्शन नहीं होगा। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यूडीसी को भी मैंने दिया था एग्ज़ाम। यूडीसी के एग्ज़ाम में मेरी जो नेट स्पीड आई है वो 33.06 है, एक्यूरेसी जो थी वो 82.53 थी। मेरे मार्क्स 1 नंबर ज़्यादा थे एलडीसी से, क्योंकि दोनों अलग अलग एग्ज़ाम हुई थी, इसलिए इसमें 1 मार्क्स ज़्यादा आए थे। लेकिन मेरी रैंक नहीं बनी। रैंक इसलिए नहीं बनी क्योंकि मेरी जो टाइपिंग की स्पीड थी वो 35 से कम थी। ये बहुत मैंडेटरी और बहुत नेसेसरी चीज़ थी कि स्पीड जो है वो 35 से ऊपर होनी चाहिए। इनकी जो एरर थी, जो पेनाल्टी थी, वो काफ़ी हाई थी। कैलकुलेशन फॉर द एरर आप देख सकते हैं इनके नोटिफिकेशन में। अगर आप 7 मिस्टेक कर रहे हैं तो 7 मिस्टेक के लिए आपके 70 वर्ड्स जो होंगे माइनस हो जाएंगे। तो इसके हिसाब से इन्होंने एक्यूरेसी को निकाला। एक्यूरेसी का ये जो फॉर्मूला दिया है, नेट टाइपिंग स्पीड बाय ग्रॉस टाइपिंग स्पीड इंटू 100। अगर इन 2 मार्क्स को मैं इस फॉर्मूले पे पुट करूं तो मेरी जो ग्रॉस टाइपिंग स्पीड है, जिस स्पीड से मैं वहाँ टाइप किया हूँ विदाउट सब्सट्रैक्टिंग द पेनल्टी, वो आई है 40 प्लस। यूडीसी के केस में भी ये वो आई है 40 प्लस। लेकिन यूडीसी के केस में मेरी जो मिस्टेक्स है वो ज़्यादा हो गई होंगी, इस कारण से नेट स्पीड जो है वो 33.06 की बनी है, और इसमें वो 35 प्लस बनी है। अब आप समझ सकते हैं कि ये टाइपिंग स्पीड और टाइपिंग की जो स्किल है वो कितनी ज़रूरी है। अगर टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट की उन्होंने मांगी, तो घर पे तो आपकी हो सकती है कि स्पीड 40 हो, 45 हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप सेम इन्वायरमेंट में आप एग्ज़ाम दें। जिस इन्वायरमेंट में आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करते हैं, आप उस इन्वायरमेंट में एग्ज़ाम नहीं देते हैं। एग्ज़ाम का इन्वायरमेंट जो होता है बिल्कुल डिफरेंट होता है। उस इन्वायरमेंट में आपका सेम पीसी नहीं होता, आपका सेम लैपटॉप नहीं होता जिस पे आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। कैसा भी पीसी मिल सकता है, उसके हिसाब से आपको टाइपिंग करनी होगी। कीबोर्ड आपके हिसाब से नहीं होगा। आप जिस कंपनी के कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करते हैं वो सेम कंपनी की कीबोर्ड आपको वहाँ नहीं मिलेगी। इन सब चीज़ों को देखते हुए आपकी जो घर पे जो स्पीड होनी चाहिए, ये मैं एक सजेशन के लिए बताना चाहूँगा, वो रिक्वायर्ड से कम से 10 वर्ड पर मिनट ज़्यादा होनी चाहिए। अगर वो उससे कम रहेगी या उसके बराबर रहेगी तो आप मान के चलिए कि एग्ज़ाम में आप वो चीज़ अचीव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ एग्ज़ाम का एक अलग प्रेशर होता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ मेरा जो मार्क्स है यूडीसी का, वो एलडीसी से 1 नंबर ज़्यादा होने के बावजूद रैंक नहीं मिला। शायद अगर इसमें मैं पास होता तो हो सकता है कि मेरी रैंक कुछ और होती। ये जो एलडीसी में जो मेरी रैंक आई है 149, इससे कम भी हो सकती थी। लेकिन अब तो मैं प्योर डाउट में हूँ ना, क्योंकि मुझे तो रैंक ही नहीं मिली इस टाइपिंग के कारण। तो टाइपिंग को लाइटली नहीं लेना चाहिए किसी भी कैंडिडेट को। टाइपिंग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्किल है जो कि बहुत ज़रूरी है क्लरिकल पोस्ट के लिए। इसलिए जो भी एग्ज़ाम होती है क्लरिकल पोस्ट की, लगभग उन सब में टाइपिंग होता है। मैं कोशिश करूँगा कि मैं आगे भी अपनी टाइपिंग को अच्छा करूँ। और भी एग्ज़ाम मैंने दिया है टाइपिंग का, ऑलमोस्ट सब में मैं पास हुआ हूँ, लेकिन बस इस यूडीसी के एग्ज़ाम में मैं फेल हो गया। खैर, ये पास और फेल तो लगा रहता है। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में उसे पूछ सकते हैं। एट लास्ट, प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, and for more such videos please follow this channel. Thank you.